वेलकम बैक खान रेडियोस। दोस्तों आज हमारे पास आया साउंड स्प्लिट का MT5500। ये ओरिजिनल MT5500 नहीं है, कस्टमाइज MT है जो किसी ने बनाया होगा अपने पास। और इसके अंदर फॉल्ट इतना है, खाली इसकी फर्स्ट चैनल की आवाज़ भाग जाती है, चाहे वो चलते हुए जाए और चाहे अटक पटक के भी जा सकती है। पहले हम इसको टेस्टिंग करेंगे पूरी तरीके से, जिस तरीके से हम अपनी तरीके टेस्टिंग करते हैं। स्पीकर मैं कनेक्ट कर रहा हूँ अभी इसके अंदर। मेरे पास 2 ओम में स्पीकर चेक करता हूँ मैं। बहुत ही ईजी तरीके से मैं टेस्टिंग करने के लिए रहता हूँ, जिससे कि सबको सीखने को मिले और मुझे भी कुछ नया सीखने को मिले। मैंने BT पासपोर्ट सब अपने बोट में लगा रखा है। अब इसमें कुछ सिग्नल भी नहीं आ रहे हैं, तो ये इसका भी मैंने रीड वगैरह चेक करके देखता हूँ, पहले कुछ लूजिंग हो रहा हो पीछे से, और इसके बाद भी कुछ नहीं है। अब मैं इसको खोलूँगा, उसके बाद मैं शायद कुछ टेस्ट वेस्ट करने के बाद उसके जब बताऊँगा। अब मैंने ये खोल लिया है। अब इसके अंदर फॉल्ट ये निकला था, पीछे वाली एक जैक कनेक्टर निकल रहा था और आगे की 2 वॉल्यूम बेकार थी, और बाकी इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। कैपेसिटर पहले किसी ने ही चेंज कर रखे हैं। साउंड भी कुछ ठीक ठाक दे रही है। इसके आगे मैं आपको साउंड सुनाऊंगा, और बने रहे हमारे साथ आगे के लिए। मेरे साथ एक प्रॉब्लम हो रही है चैनल में कि मेरे जितने भी चैनल सब्सक्राइबर हैं वो भी मेरी वीडियो नहीं देख पा रहे हो, या तो उनके थ्रू मेरी वीडियो नहीं पहुँच पा रही हो, या और कुछ प्रॉब्लम चल रही हो। चलो फिर मेन टॉपिक पर आते हैं और मैं इसके आपके बारे में बताता हूँ। ये तो होती रहेगी सब। अब मैं इसको टेस्ट करके पूरा इसको पटक पटक के मार कर चेक कर रहा हूँ, जिससे कि इसकी साउंड जो बार बार ख़त्म हो रही थी, कि वो प्रॉब्लम इसके अंदर अब है या नहीं है, दूर हो गई है। मेरे हिसाब से तो पूरी दूर हो गई है, लेकिन कस्टमर को संतुष्ट करना हमारा पहला काम है। तो वैसे तो इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं आ रही है, वो हमने पूरा बांध दिया है। अब इसकी मैं आपको टेस्टिंग कराता हूँ पूरी तरीके से। मैं 2 ओम पर चेक कर रहा हूँ, मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। और वीडियो पूरी देखा करें, जिससे कि मेरे को आगे मनोबल बना रहे, और मैं इसी तरीके के आपके लिए नॉलेज वीडियो वाली लाता रहूँ, आप उससे कुछ सीखते रहूँ, कुछ सिखाता रहूँ। और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। चलो टेस्टिंग करते हैं। छोटी मोटी बातों में भी मेरी शहद लगावे था तेरे फिल्टर मोटी बातों में